दीदी, डॉक्टर ने क्या बताया जीजा को? एक हफ्ते से खांसी चल रही तो टीबी का असर हो सकता है, ऐसा बोल रहा था डॉक्टर। किसी दिन टीबी की वजह से जीजा की मौत हो जाएगी। भैया टीबी कितने में बिकेगी? 500 में होगी। क्यों रे सालो, वहाँ टीवी लगी थी, वो कहाँ गई? टीबी तुम्हारी जान से बढ़ के थोड़ी है जीजा, इसलिए बेच दी है। क्या? क्या हो गया जीजा? जीजा, लगता है टीबी का अटैक आ गया जीजा को। क्या हो गया जीजा? टीवी देखा मैंने, टीवी देखा। जिंदा है यार। दीदी, डॉक्टर ने क्या बताया जीजा को? एक हफ्ते से खांसी चल रही तो टीबी का असर हो सकता है, ऐसा बोल रहा था डॉक्टर। किसी दिन टीबी की वजह से जीजा की मौत हो जाएगी। भैया टीबी कितने में बिकेगी? 500 में होगी। क्यों रे सालो, वहाँ टीवी लगी थी, वो कहाँ गई? टीबी तुम्हारी जान से बढ़ के थोड़ी है जीजा, इसलिए बेच दी है। क्या? क्या हो गया जीजा? जीजा, लगता है टीबी का अटैक आ गया जीजा को। क्या हो गया जीजा? टीवी देखा मैंने, टीवी देखा। जिंदा है यार।